फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या काम कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो। आपका बेसिक नेचर अगर खुश रहने का है तो आप कहीं भी खुश रह लोगे, और बेसिक नेचर दुखी रहने का है तो आपको कुछ भी दे दिया जाए, एक महल में भी ले आकर के बिठा दिया जाए, वहां भी रोते रहोगे कि क्या मेरे को महल में कैद कर दिया। अबे महल में है, कैद क्या होता है, समझ गए। और जिसका खुश रहने का है वो झुकी झोपड़ी में भी खुश है, गणपति डांस में दे धनाधन नाच रहा है, मस्त होते हैं ऐसे लोग। कभी देखना आप, मतलब जिसका मस्त रहने का नेचर है वो मस्त ही है, और जिसका दुखी रहने का है वो कुछ भी उसको मिल जाए, कुछ भी वो कर ले, वो दुखी ही रहेगा। तो आपको देखना है कि मेरे को अपना बेसिक नेचर कैसा बनाना।